ये बताइए सर, क्या नाम है आपका? मेरा नाम संतोष कुमार है सर। संतोष कुमार। अच्छा, आप फौजी हैं? हाँ सर। तो आपकी ड्यूटी कहाँ पर है? मैं दिल्ली में अभी। दिल्ली में ड्यूटी है आपकी। अच्छा, ये बताइए, ये आपने एमआरआई कराया था, ये 15 ये तो वो कराया, सॉरी एमआरआई कराया, एक्सरा 15/6/2022 में दिल्ली में कराया हाँ आपने? सर। हाँ सर। हाँ, तो ये आपने ऑपरेशन कब कराया था? ये 2018 में कराया सर। 2018 में ऑपरेशन कराया हाँ था। सर। और ये घुटने का? ये 16 में कराया था सर। ये 2016 में। हाँ। मतलब ये कि आपका सीधा नहीं खड़ा हो जाता, नहीं फिर भी सर। इसी हाँ। ऑपरेशन करने। देखो इधर दिखाना यार, शो करना। ये रहा, देखिए इन्होंने ऑपरेशन करा लिया है। ऑपरेशन कराने के बाद में भी आज तक ठीक नहीं है। तो क्या आप किसी और को राय देंगे ऑपरेशन कराने की? मैं नहीं किसी को बोलूँगा सर। हाँ हाँ, तो ऐसा है, जैसे हम इसका ट्रीटमेंट देते हैं, आपको इसका भी देते हैं। हाँ हाँ। ठीक है, लोग डरते हैं कि ऑपरेशन होकर ट्रीटमेंट। देखिए मेरी बात सुनो, ऑपरेशन वाले क्या होते हैं, आप फौजी हैं तो आप समझ पा रहे हैं। आपने हमसे कोई सवाल जवाब नहीं किया, हाँ सर। आपने सिर्फ ये कहा, देखिए डॉक्टर साहब क्या इसे ठीक कर सकते हैं? हमने कहा हम कोशिश करेंगे, हम ठीक कर देंगे। कुछ लोग ऐसा होता है कि गारंटी क्या है। अब आपको पता है गारंटी तो सामान की भी नहीं है। गारंटी तो सामान कि मतलब क्या चीज़ कैसे आप मतलब किस तरीके से ठीक करेंगे, कैसे ठीक करेंगे, कैसे नहीं करेंगे, तो ये सवाल जवाब पूछती हैं। तो मैं यही कहूँगा कि ज़्यादा सवाल जवाब ना करें और आप किसी की बातों में ना आएँ और आप इसका ट्रीटमेंट लें। और इसका हमारे पास इसका भी ट्रीटमेंट है, ऑपरेशन करा लिया, हम इन्हें भी ठीक करेंगे। इन्हें खड़े होने में, सीधे खड़े होने में काफ़ी परेशानी होती है और इनका माइंड डिस्टर्ब होता है। और ये शोल्डरों में भी दर्द रहता है, इनका सर्वाइकल भी है और सर्वाइकल से बैक पेन होता है, क्योंकि इन्होंने क्या नाम है, बैक का ऑपरेशन करा लिया, स्पाइन का, तो ये सर्वाइकल आ गया। सर्वाइकल उसका कराया, नी में आया, नी का ऑपरेशन करा लिया, दूसरे नी में आया, तो ये प्रॉब्लम तो चलती रहेगी, ये अर्थराइज्ड हो जाएगा। तो हम ठीक करेंगे और इसी में थोड़ी देर में बताना कि आपको क्या आराम मिला, क्या आराम न मिला। हाँ, लेटिए, अभी शो करते हैं। इतनी देर को थोड़ी रोक देखो, ठीक है। जितने मैं यही कहूँगा कि अगर नी के ऑपरेशन कराने की सोच रहे हैं तो नी का ऑपरेशन ना कराएं। ये ऑपरेशन करा लिया तो मतलब चल पा रहे हैं, ये मतलब ये इतना संतुष्ट नहीं है जो होना चाहिए। जैसे भागना चाहिए, दौड़ना चाहिए, कूदना चाहिए, वो चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। दूसरा बैक से और हो जाओ, बैक से। ये इन्होंने ऑपरेशन करा लिया, ऑपरेशन देखो, ये ऑपरेशन कराया इन्होंने, ऑपरेशन से भी ये ठीक नहीं हो पाए। ये ऑपरेशन से भी संतुष्ट ना हो तो मैं यही कहूँगा जो ऑपरेशन अगर बैक का, सर्वाइकल का और नी का, और आप कहीं भी जॉइंट का ऑपरेशन कराने सोच रहे हैं तो ऑपरेशन न कराएं, पहले हमसे मिलें, बाद में आप ऑपरेशन करा सकते हैं अपनी मर्जी से। और क्या नाम है, हम ऑपरेशन की राय नहीं देंगे, हम विदाउट ऑपरेशन का ठीक कर देते हैं। और इनका हम ऑपरेशन भी क्या नाम हो गया, उसे भी इन्हें ठीक करेंगे। ये बताएंगे मुझे कितना फ़ायदा हुआ, इस वीडियो में शो करेंगे ये। सर आपकी बैग खींची तो कैसा लगा? पूरा शरीर का नस जो है ना, झंझनाहट आ गया यहाँ से हाथ तक। पूरे शरीर का झंझनाहट आया? हाँ। अच्छा, ठीक है। पूरा सर, पूरा। हाँ, ऐसा लगा कि पूरी स्पाइन मेरी हाँ झंझनाहट एडजस्ट हुई है। एडजस्ट हो गई है। सब हमारी पूरी कोशिश होगी कि आप ठीक होंगे। और आप जब आगे को बताएंगे तो बताएंगे मेरे पेट में भी आराम लगा है, हाँ। मेरी बॉडी में भी आराम लगा है, और अभी आपसे पूछेंगे भी, ठीक है। चल के दो। थोड़ा आराम है सर। आराम उसमें बताना तुम उधर से जाके। हाँ, अभी बैठो। मैं समझता हूँ आराम तो आपको काफ़ी लगा है। हाँ। अच्छा, ये शोल्डर देखना और ऊपर करके ऐसे, ये पहले नहीं जैसे मिलता था ऐसे। यहाँ इसमें काफ़ी आराम लगा, इसमें तो बहुत आराम है, बहुत आराम लगा। ये सब है ना, एकदम फ्री जैसा हो गया ये। फ्री जैसा हो गया, ठीक है। ये छोड़ो। और फौजी साहब, मैं इस वीडियो के माध्यम से आपसे कह रहा हूँ, जो आपके इन्फेक्शन है वो भी मैं ख़त्म करूँगा। जो आपने दवाएं खा रखी है ना ज़्यादा, हाँ सर। हाँ, उसकी इन्फेक्शन है, मैं ठीक करूँगा। 6-7 साल हो गया उसको दवाई खाते खाते। 6-7 साल हो गए आपको? जल्दी तुम्हारी दवाई छुटवा दूँ। कहाँ मैं नहीं दिखाया, एम्स में, वेदांता में, बड़े बड़े हॉस्पिटलों में दिखा के थक गया सब। थक गए आप, दिखा। बस मैं यही कहूँगा आपसे कि थोड़ा सा टाइम हमें दें। ठीक है सर। हाँ, तो ये चलाना है आपको, आ जाओ। ये बताइए आप फौजी साहब, सर आपने मेरा यूट्यूब देखा था? हाँ, यूट्यूब देख के हाँ, पहले इधर कोड दो, इसे काटो दोबारा से वीडियो को। यहाँ से आप दिल्ली से आके ट्रीटमेंट लिया? हाँ सर।
ठीक है। और आपने नी का भी ऑपरेशन करा चुके हैं, बैक का भी ऑपरेशन करा चुके हैं, यहाँ भी आपके बहुत पेन था हाँ सर। और बॉडी में तो था ही था, चल नहीं पाते थे। तो ऑपरेशन वालों को आप क्या मैसेज देंगे? आपको विश्वास तो है आप मैं ठीक हो जाऊंगा? बिल्कुल विश्वास है कि ठीक हाँ, हो क्योंकि आपका दिमाग भी हल्का हुआ होगा पहले से। जाएगा। मैं तो यही कहूँगा कि कोई आदमी ऑपरेशन कराने की जल्दी सलाह नहीं ले किसी से, और ना ही किसी डॉक्टर की बात माने ऑपरेशन के चक्कर में। हाँ, 6-7 साल से आप दवाई मैं तो खाते कर रहे हैं 2015 से मैं परेशान हूँ। ऑपरेशन कराने के बाद में भी? ऑपरेशन कराने के बाद तो हूँ सर। जी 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 2016 में घुटने का ऑपरेशन कराया, फिर भी मेरे को आराम नहीं मिला। जी जी। वो भी एम्स में कराया। कमर का ऑपरेशन एम्स रायपुर में कराया। सर हॉस्पिटल का नाम न लें तो कोई दिक्कत आती है हमें। फिर भी मेरे को आराम नहीं मिला। मैं तब से परेशान हूँ। दर्द तो बुरा हाल है, झेल नहीं, सीधा खड़ा नहीं हो पाता मैं, चल नहीं सकता। अच्छा, हमने ट्रीटमेंट दिया, आपको कैसा लगा? अभी तो ये मेरे को तो आराम मिला है सर, 50% आराम मिला है। बहुत अच्छी बात है, 50% आपके मुंह से सुनना, क्योंकि आप देश की रक्षा करती हैं, आपके मुंह से सुनना मुझे बहुत अच्छा लगा। तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, फर्स्ट क्लास हो जाएंगे। और आप चिंता न करें, मैं ठीक करूंगा आपको, ठीक है? आप देश की रक्षा करने वाले फौजी हैं, जो हम लोगों की रक्षा करते हैं। हम आराम से सोते हैं, आप लोग जगते हैं। आप लोग मतलब कहीं भी कोई भी घटना हो जाती है, आप मौके पर जाते हैं। और क्या नाम, आप देश के रक्षक हैं, आपकी सेवा मैं करूँगा और आपको मैं ठीक करूँगा। जो भी मेरे अंदर मतलब क्या नाम में गुण हैं, वो सब आपके साथ में लगा दूंगा, ठीक है? आप बिल्कुल ठीक होंगे, खुश रहेंगे और ऐसे ही हंसते रहेंगे, मैं समझता हूँ।